क्या आपको छींक काफ़ी फ्रिक्वेंटली होता है? क्या आपको किसी तरह की एलर्जी है? डस्ट एलर्जी, स्मोक एलर्जी या फिर किसी भी तरह की स्ट्रॉन्ग स्मेल से एलर्जी है? अगर आपको फ्रिक्वेंटली जो है आपके नोज़ल आपके ब्लॉक हो जाते हैं, अगर आपको साइनस की प्रॉब्लम है, तो ये वीडियो आपके लिए है। यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। आपके इस तरह के प्रॉब्लम्स को बहुत जल्द जो है ठीक करने वाले रेमेडीज़ लेके मैं आई हूँ इस वीडियो में। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज का वीडियो जो है वो जो देव प्रकाश जी के काफ़ी रिक्वेस्टेड वीडियो है उसका मैं आज वीडियो लेके आई हूँ। और ये उन्होंने जो है नोज़ ब्लोइंग और साइनस रिलेटेड प्रॉब्लम के बारे में उन्होंने एक रिक्वेस्ट किया था कि वीडियो बनाए स्नीजिंग के ऊपर। तो मैं आपको बताऊं कि एक्चुअली देखिए स्नीजिंग जो है वो साइनस से भी होता है, कई तरह की जो है एलर्जी की वजह से भी होता है, डस्ट एलर्जी, स्मोक एलर्जी। अगर कोई पर्सन अगर इस तरह की एलर्जी से अगर सफ़र कर रहा है तो फिर उसको जो है इस तरह की स्नीजिंग की प्रॉब्लम, नोज़ ब्लॉकिंग की प्रॉब्लम ये होती है। तो इसका जो है बहुत ही मैं आपको सिंपल एक रेमेडी बताऊंगी। जैसे कि आपको जो है सबसे पहले आपका ये जो इंडेक्स फिंगर है इसको आपको बिल्कुल नोज के यहाँ पे आपको नाक का हमारा ये जो सर्कल है यहाँ पे आपको 30 सेकेंड्स के लिए आपको यहाँ पे प्रेस करके रखना है। आप इस तरह से प्रेस करें, अगर आपको सांस लेने में प्रॉब्लम हो तो आप जो है मुंह से सांस लें इस तरीके से। इस प्रोसेस को आप 30 सेकेंड के लिए इस तरीके से जो है आप होल्ड करके रखिए। ये हमारा जो है ये एक्यूप्रेशर है। नोज ब्लॉक अगर आपके नाक अगर बंद हो जाते हैं तो अगर आप इस प्रोसेस को अगर फॉलो करते हैं तो है आपका जो नोज ब्लॉक जो होता है, नाक आपका जो बंद रहता है वो आपका खुल जाता है। इसके अलावा जो साइनस प्रॉब्लम अगर किसी को है, साइनस के रिलेटेड अगर प्रॉब्लम है उनके लिए मैं आपको बताऊंगी। इसके लिए भी बहुत ही इजी जो है एक स्टेप है, एक रेमेडी है। आप घरेलू नुस्खा, आप एक्यूप्रेशर पॉइंट, आप जो चाहो वो कह लो। इसके लिए भी सेम हमें इंडेक्स फिंगर को ही लेना है और जहाँ पे हमारे ये नाक का जो बोन है, नोज बोन जहाँ पे एंड होता है, ठीक हमें उस जगह पे जो है इंडेक्स फिंगर की मदद से वहां पे 30 सेकेंड के लिए हमें होल्ड करके रखना है, यानी कि उस जगह को हमें दबा के रखना है। जैसे सेम प्रेशर से हमने यहाँ पे दबा के रखा था, ठीक उसी तरीके से हमें इस तरह से दबाना है कि हमें जो है नाक से सांस नहीं लेना है, इस दौरान हमें मुंह से सांस लेना है। अगेन हम लोग इसी प्रोसेस को यहाँ पे हम लोग फॉलो करेंगे। हमारा जो नोज का जो बोन है, नाक की जो हड्डी है जो यहाँ पे आके जो खत्म हो जाती है, तो इस जगह को हम लोग जो है प्रेस करेंगे फॉर 30 सेकेंड्स। और ठीक इस तरीके से करने के बाद आपको जो है इस जगह पे आपको आपके दोनों उंगलियों की मदद से जो है आपको मसाज करना है फॉर 1 to 2 minutes। यहाँ पे इस तरीके से हमारा जो मेन जो नाक हमारा बंद रहता है वो इस जगह पे हमारा नाक बंद रहता है। जिनको साइनस की प्रॉब्लम होती है उनको पता है कि कितनी ही प्रॉब्लम होती है। तो हमारे इस जगह पे जो है आपको जो है इन दोनों उंगलियों की मदद से आपको यहाँ पे इस तरीके से जो है आपको मसाज करना है, सो दैट कि आपकी ब्लॉकिंग जो है वो आपकी खत्म हो जाए।
अगर आप ये कुछ 2 से 3 स्टेप अगर आप फॉलो करेंगे ना, नंबर 1 यहाँ पे आपको प्रेशर देना है फॉर 30 सेकेंड्स, देन आपके नाक की हड्डी जहाँ पे खत्म होती है वहां पे फॉर 30 सेकेंड्स, एंड देन मसाज फॉर 1 to 2 मिनट्स। आप देखोगे आपको स्नीजिंग की प्रॉब्लम, जो आपको छींक आ रही थी उसकी प्रॉब्लम, आपको नोज ब्लॉकिंग की प्रॉब्लम, नोज ब्लोइंग की प्रॉब्लम, ये सारी प्रॉब्लम जो है इसी 3 जो नुस्खे हैं, इसी 3 से ही आपके ये प्रॉब्लम खत्म हो जाएंगी। एक और छोटी सी इंफॉर्मेशन, अगर आपको जो है ये छींक और डस्ट एलर्जी की प्रॉब्लम है, या फिर अगर आपके नाक बंद है, तो उसको अगर आपको जो है जल्दी रिलीफ अगर मिलना चाहते हैं इन सब चीज़ों से, तो इसका एक और बेस्ट उपाय है, आप जो है स्टीम ले। स्टीम जो है हमारे नाक के नोजल ब्लॉक्स को बहुत जल्दी जो है वो क्लीन करता है, क्लियर कर देता है, और इससे जो है हमारा जो कफ है वो जो है उसको सॉफ्ट कर देता है, सो दैट कि आप जो जब उसको नोज ब्लो करके जो है आप उस चीज को निकाल सकते हैं, क्योंकि ये टाइट हो जाता है जिसकी वजह से हमें ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है, और ये जगह पे ब्लॉकेज की वजह से जो है हमारे सर में भी दर्द होने लगता है। तो अगर आप स्टीम भी लेंगे ना, दिन में 1 बार या सोने से पहले जब भी आपको टाइम मिले आप स्टीम भी जरूर ले, और उससे भी जो है आपको काफी हेल्प मिल जाएगा। एक और नुस्खा मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी, शेयर करना चाहूंगी, जो कि काफी पुराने टाइम से चला आ रहा है और बहुत ही इफेक्टिव है, पर इसको करना जो है अगर आप कर सको तो आप इसको जरूर करना। ये तो सबसे बेस्ट तरीका है आपके नोज ब्लॉकिंग को खत्म करने के लिए। आप जो है एक गर्म पानी ले, बिल्कुल गुनगुना गर्म पानी, इतना ले कि जिसको आप सहन कर सके, उसे आप हाथ में ले, ठीक है। और जो नाक आपका किसी भी एक नाक, चाहे इससे करे चाहे इससे करे, आप जो है एक नाक से लेके एक साइड के नाक को आप बंद रखें, और दूसरे उस पानी को जो है आप इनहेल करें थ्रू नोज, और उससे फिर आप पानी को जो है मुंह से बाहर निकालने की कोशिश करें। अगर आप ये रेमेडी अगर आप कर सकते हैं ना, मैं सच बताऊं ये सबसे ज्यादा इफेक्टिव तरीका है। चाहे आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो, आपको साइनस की प्रॉब्लम हो, नोज ब्लॉकिंग की प्रॉब्लम हो, या फिर छींक की प्रॉब्लम हो, या फिर कोई भी प्रॉब्लम हो नाक से रिलेटेड, तो ये जो है ये रेमेडी बहुत बहुत ज्यादा जो है इफेक्टिव है। ये काफी टाइम से चला आ रहा है। इनफैक्ट योगा में भी जो है इस चीज को सबसे फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाता है। फर्स्ट आपके ने एक साइड से किया, फिर दूसरा जो है आपने एक साइड के दूसरे साइड के नाक को बंद करके फिर आपने यहाँ दूसरे नाक से आपने इनहेल किया उस पानी को और मुंह से उसे ब्लो किया। सच बताओ विद इन अ सेकेंड जो है आपका नोज ब्लॉकिंग का प्रॉब्लम, स्नीजिंग का प्रॉब्लम सब खत्म हो जाएगा। नोज ब्लॉकिंग के लिए जो है ये रेमेडी, ये जो नुस्खा है, ये सबसे बेस्ट और इफेक्टिव तरीका है। इससे जो है आपका यहाँ से जो पूरी जो ब्लॉकेज है ये खत्म हो जाती है। और साथ में अगर देखिए ज्यादा देर तक अगर ये प्रॉब्लम होती है ना, तो हमें फिर सर में दर्द होने लगता है। तो अगर आपको जल्दी रिलीफ अगर आपको चाहते हैं अगर आप, तो फिर मैं बोलूँगी आप इस पानी वाले नुस्खे को आप अपनाइए। बहुत ही इफेक्टिव तरीका है, कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। आप लोगों को जो है कई सारे नुस्खे मैंने बताए हैं। आई होप इन सभी में से कुछ ना कुछ किसी को जरूर फायदा करेगा, क्योंकि इसका जो है कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। ये सारे नुस्खे जो है काफी टाइम से, काफी पुराने टाइम से जो है ये चला आ रहा है। इन सभी नुस्खों को आप लोग जरूर ट्राई करें। आपको जिससे फायदा मिलता है आप उसे मुझे जो है नीचे कमेंट में लिख के मुझे जरूर बताएं, और इससे जो है दूसरे बंदों को भी जो है आपको अवेयरनेस होगी, उनको भी फायदा मिलेगा। अगर वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को जरूर शेयर करें और नीचे कमेंट में लिख के मुझे जरूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखें।